जब एक टी-रेक्स चिल्लाता है तो हॉलीवुड वाले उसकी आवाज को ऐसा सुनाते हैं, जो कि टी-रेक्स की असली आवाज नहीं है, क्योंकि असली आवाज इससे ज्यादा भयानक और डरावनी होती थी। ये तो हाल ही में वैज्ञानिकों को तब पता चला जब उन्होंने एक बहुत ही दुर्लभ फॉसिलाइज्ड टी-रेक्स के वॉइस बॉक्स पर रिसर्च किया। तब पता चला कि एक असली टी-रेक्स की दहाड़ ऐसी हुआ करती थी। फालतू रील्स देखने से अच्छा है पेज को फॉलो करो और कुछ नया सीखो।